शाहे तारिक पिया शाहे तारित पिया रह शाहे तारित पिया शाहे तारित पिया रहा रहनो मा शाहे तारिक पियाे तार जुया शाहे तार जुविया चाझे तार जुया शाहे तार जुवी की झलक कुछ में ओसाफे मोला अली की झलक सूफी ये बाफा शाग तारक पिया सूफी ये बाफा शाग तारक पिया शागे तारक पिया शाह असलम हक होलक उलमी अलहमदिल्ला आज हमारी ग्यारहवीं ट्रांसमिशन जवाहर रमज़ान की जारी है मियाँ हजूर की जेर सरपरस्ती और आज की इस स्पेशल ट्रांसमिशन का आगाज़ जो है हम जिस मुबारक हस्ती से करना चाहते हैं आपका नाम मुबारक हज़रत बाबा फ़रीद मसूद गंज शक्कर और आपका, आपका मजार अकदस जो है वो तो पाक पतन, पतन, पतन शरीफ तो में वाक़ है असल मेहूर बाबा फरीद मसूद गंजी शकर के हवाले से जो है आपकी तलीमत पर कुछ कलाम फरमाए बस मिल्ल रनिम हजरत बाबा फरीदीन मसूद गंजी शक्कर रहमत तान वादा चिश्तिया के बहुत अज़ीमरत बुज़ुर्ग हैं और आपकी वजह से सिलसिला चिश्त में बेपन हिंदुस्तान में इजाफा हुआ आप ख़ानदान चिश्त में एक मुनफरद और यगाना हैसियत रखते हैं आपके ने पूरे हिंदुस्तान और पाकिस्तान में फैलकर और सिलसिला चिश्तिया की बड़ी इजाफा किया उसमें आप फरमाते हैं कि अल्लाह तबारक तआला ने मुझे खसूस तीन चीज़ें अदा की जो और किसी को उसके हिस्से में नहीं आई तो आपसे पूछा कि आपके हिस्से में क्या आया है तो आपने फरमाया कि मेरे हिस्से में जलाल आया है जमाल आया है शान और शौकत आई है तो उन्होंने कहा आपके पास तो एक भी चीज नहीं है ये सवाल एक दरवेश ने किया तो आपने कहा मुझे मिली मगर मैंने तकसीम कर दी। तो कहा आपने किस पर तकसीम कर दी तो आपने फरमाया कि मैंने जलाल मखदूम अली अहमद साबिर को दे दिया और जमाल जमालुद्दीन कुतुब हांसवे को दे दिया और शान और शौकत महबूब इलाही निज़ामुद्दीन को दे दी अच्छा मखदूम अलाउद्दीन साबिर कलिय रहमत ला बहुत सीनियर खलफों में से हैं और निज़ामुद्दीन महबूब इलाही आपकी आखिरी उम्र के खलफों में से हैं। यानी कि हज़रत महबूब इलाई रहमत ली सोबत आपके साथ तकरीबन छः से या सात महीने रही है बस उसके बाद आपने उनको दिल्ली भेज दिया था और आपका मिसाल हो गया था लेकिन एक ज़माना बड़ा दो जो बुजुर्गों ने गुजारा आपके साथ वो एक शाह जमालीन कुतुब हाँसीवी हैं और एक मखदूम मलाउदी अली अहमद साबित कलेरी रमोतल आप हजरत बाबा फ़रीदुलद्दीन मसूद गंज शकत रहमत फारूकी नसब थे आपका सिलसिला नसब जो है हजरत सैदना उम्र फारूक रजा अल्लाह तुम से जाके मिलता है और आपकी जो वालदा थी वो सादात से थी हुसैनी सादाब से थी हसनी सादाब से और आपके जो वालिद थे शुएब मोहम्मद शुएब सुल्तान नाम था उनका वो सुल्तान महमूद गजनवी के बहन के बेटे थे आपके भांजे लगते थे रिश्ते में तो ये घराना उस वक़्त बहुत इज्जतदार घराना था और आपके जो वालिद थे वो भी बड़े और परहेजगार थे आपकी वालदा बड़ी वलिया थीं उन्होंने आपकी जो तरबियत की समझ लें आप कि आपको बहुत कम उम्री से ही उन्होंने जो है कुरान करीम तजवीज़ से पढ़ाना शुरू कर दिया था आप। और आपको नमाज की बड़ी तरगीब देती थी आप और फरमाती थी आप मीठा बड़े शौक से खाते थे तो फरमाती थी जो नमाज पढ़ता है अल्लाह उसको मीठा देता है आप क्या करती हैं एक पुड़िया चीनी की बना के और आपके मसल्ले के नीचे रख देते थे आप जब नमाज़ पढ़ते तो कहते लो मुझे मीठा नहीं मिला तो आप कहती हैं अपना मसल्ला उठाओ मसल्ला उठाते तो पुड़िया मिलती तो इस शौक़ में आप एक नमाज पढ़ते एक मरतबा ऐसा हुआ वाकया कि आपकी वालदा घर में नहीं थी किसी काम से गई हो गया असर की नमाज का टाइम तो आपने अपने हजब मामूल वजू किया नमाज पढ़ने के लिए खड़े हो गए आपकी वाला वो ख्याल आया उन्होंने कहा कि ले आज तो उनको मुसल्ले के नीचे पुड़िया नहीं मिलेगी कहीं ऐसा ना होगा दिल टूट जाए नमाज से आपने दुआ करी कि अल्लाह मेरी लाज रख तो जब आप नमाज पढ़ के हटे तो आपने हजब वो मुसल्ला उठाया तो उसके नीचे पुड़िया रखी हुई सुबह अल्लाह सुबह थी नहीं तो आपने ले ली आपकी जब वालदा आई तो उन्होंने पूछा कि फरीद तुमने नमाज पढ़ ली हाँ पढ़ ली और कहा तुम तुम्हारा मीठा आया कहेंगे हाँ पुड़िया थी उसमें रखी वो सुबह सुबह तो कुछ बुजुर्ग कहते हैं कि इस नस्बत से उनको गंजे शकर कहते हैं और कुछ रिवायत में एक रिवायत ये मिलती है कि आप फुकरा के साथ थे आपके साथ फुकरा थे तो सब रियाजत में थे अच्छा कई के, के दिन हो जाते थे तो फाका होता था खाने को नहीं मिलता था क्योंकि वो सब इबादत में लगे हुए होते थे कोई कसब करता नहीं था कोई तो एक दिन एक औरत एक सत्तू दे गई थोड़ा सा तो वो उनके फुकरा को दिया सत्तू उन्होंने कहा हजरत ये सत्तू उन्होंने कहा रख लो तुम लोग इस्तेमाल कर लेना और वो सत्तू बनाने के लिए चीनी चाहिए होती है तो एक ताजिर था उसके वहाँ से रेड़ियाँ गुजरती थी शकर की तो उसका माल सप्लाई होता था बहुत शक्कर उसकी रेडी में भर भर के जाती थी तो वो रेड़ी जा रही थी पूरी उसमें शक्कर भरी हुई थी बोरी है तो उन्होंने कहा कि अगर आप इजाजत दें तो हम इसके जो मालिक से थोड़ी शक्कर मांग लें आपने कहा अच्छा जाओ ले लो वो फकीर उसके पास गए उनके आपके साथ जो थे दुर्वेश उन्होंने उससे कहा कि भाई हमें थोड़ी सी शकर दे दो तो।, तो उसने देखा उन्होंने बोला पैसे वैसे तो देंगे नहीं मांगने आ गए उसने कहा शकर नहीं है इसमें इसमें तो नमक है अच्छा वापस आ गए वो उन्होंने कहा बाबा फरीद को कहा कि बाबा वो कह रहा है शकर नहीं है इसमें तो नमक है तो आपने फरमाया कि ठीक है नमक ही होगा उसमें कोई बात नहीं अब वो जब वो पहुंचा माल उसका दुकान पर तो खोला सारा नमक था अब वो बड़ा परेशान हो गया उन्होंने बोला ये क्या हुआ परे उनने कहा वो दरवेश से मैंने कहा था वो वापस आया और उसने आन के माफी मांगी कहा बाबा बस ये मुझसे गलती हो गई मुझे माफ फरमाए उसमें नमक नहीं था शकर ही थी और ये मैं शकर हदयतन लाया हूँ तो आपने फरमाया कि अच्छा चलो उसमें शकर ही होगी सुबह तो फिर उस वो सारी शकर हो गई तो बाद रावी कहते हैं कि गंजे शकर से ये रिवायत की वजह से आप मशहूर हुए आप का जमाना जो है वो हजरत बहाद्दीन जिक्रिया मुल्तानी का दौर है ये बहुत दिन जिक्रिया मुल्तानी कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी जलालुद्दीन तबरेजी लाल शाहबाज कलंदर ये सारा एक टाइम है लोगों ने आपसे एक दिन पूछा कि हजरत आप इतने साहिब रियाजत इतने बुजुर्ग हैं आप लेकिन आपके पास मालो इसबाब नहीं है जैसे जिक्रिया मुल्तानी के पास है वो बहुत ही जिक्रिया मुल्तानी जो थे अपने वक्त के बड़े अमीर कबीर शख्स थे आपके बारे में है कि आपके घर के काम काज करने के लिए सिर्फ तीन सौ नौकर थे तो आप बड़े साहिब थे तो आपने फरमाया कि बात यह है कि अपने अपने जर्फ की बात होती है हजरत बहाद्दीन जिक्रिया मुल्तानी का जर्फ इतना वसी है कि मालो इसबाब उनकी याद इलाही में मुखल नहीं होते और मुझ में इतनी वसत नहीं है तो लिहाजा में दूर रहता हूँ उस चीजों से आप बड़ा साहेब जहब और साहेब रियाजत थे आपको आपकी इबादत और दीद रियाजतों की वजह से जहदुल अंबिया कहा गया क्या आपने बेपनह रियाजतें फरमाई हैं और बहुत कड़ी खानदानी चिश्त में सलाते माकूस सबसे पहले आप ही ने पढ़ी है और एक जमाने तक आपने सलाते माकूस पढ़ी है अब सलाते माखोज का शरीय में कोई जिक्र नहीं मिलता लेकिन ये बतौर रियाजत या नफ कशी के लिए थी और बुजुर्गों ने इसको रियाजत और नफ्कशी के लिए बहुत तारीफ की है इसकी इस नमाज की और इसके अलावा आपने तीस साल कमोबेश बाद में छत्तीस साल है बाद में तीस साल है कि आप जंगलों में फिरे और आपकी जुबान की ये तासीर पैदा हो गई थी कि जब आप जिक्र में होते और परिंदे शोर मचाते तो आप कहते खामोश हो जाओ तो सारे परिंदे गिर पड़ो और सन्नाटा हो जाता फिर जब आप जिक्र से फारिग होते तो आप कहते हैं, फरीद तूने ये क्या करा आप कहते चलो चलो उड़ जाओ सब उड़ जाते सुबह ये आपकी जबान की तासीर हो गई थी